अगर आप डिप्रेशन की दवा और खांसी का सिरप एक साथ खाते हो तो आपको पता है कि आपका ब्रेन हैंग हो सकता है। एसएसआरआईज जैसा कि फ्लॉक्सिटिन और सर्ट्रालिन के साथ। अगर आप खांसी का सिरप जिसमें डेक्स्ट्रोमिथॉर्फिन होता है, ये दोनों मिलकर आपके ब्रेन के केमिकल को ओवरलोड कर देता है। इसकी वजह से आपको बहुत ज्यादा नींद आएगी, कंफ्यूजन होगी, बेचैनी होगी और कभी कभी सेरोटोनिन सिंड्रोम भी हो सकता है। डिप्रेशन की मेडिसिन के साथ कोई भी सिरप फार्मासिस्ट के मशवरे के बगैर मत लो। ऐसे में को लाइक करो, फॉलो करो और शेयर करो।